Hey everyone, gamers, streamers and everyone else, my name is Parsh Garg and today I've got two big news. First comes from AMD about their 48 core monster CPU and second comes from Intel about a benchmark of their 10th gen Comet Lake i9-10900K. I'm gonna choke on that name someday. So let's jump right into it. So naya saal hai, which means new hardware and AMD is starting it with a bang. For those who don't know, AMD का 64 core Threadripper 3990X confirm हो चुका है and it's set to hit the market sometime around this year. पक्की डेट confirm नहीं हुई है पर जब भी होती है मैं वीडियो बनाऊंगा तो subscribe and hit the notification bell so you don't miss that. और like भी दबा देना इस वीडियो पे साथ साथ अगर कर ही रहे हो तो. But Threadripper 3990X तो Threadripper 3960 और 3970X के release के दौरान ही confirm हो गया था. जिन लोगों को नहीं पता है AMD के 3950X तक मेनस्ट्रीम प्रोसेसर होते हैं और उसके बाद 3960X, 3970X और 3990X ये सब थर्ड जनरेशन Ryzen Threadripper प्रोसेसर होंगे. एटलीस्ट दैट शुड हैव बीन द केस. लेकिन अकॉर्डिंग टू अ रीसेंट स्टोरी बाय mydrivers.com उनको CPU Z बेंचमार्क में एक और चिप मिली है. It is called the Threadripper 3980X and it was found in the code 1.91 of CPU-Z. And according to my drivers, this is gonna be another massive processor from AMD with 48 cores. Tech power up ke hisab se is processor mein same Zen 2 based 8 chiplets hongi jaise 3990X mein hai. Lekin every one of them will have 6 cores per chiplet instead of 8 in 3990X. To 8 into 6 karo 48. Simple math. Now, ये दोनों ही प्रोसेसर 2020 में किसी भी डेट पर रिलीज हो सकते हैं और मैं चाहता हूं कि ये ज्यादा लेट ना हो, जल्दी से जल्दी रिलीज हो, क्योंकि अगर ये फर्स्ट या सेकंड क्वार्टर में रिलीज नहीं हुए तो Ryzen 4000 CPUs की रिलीज डेट को लेट कर देंगे AMD, जो कि मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता हूं. वैसे तो AMD ने एक रीसेंट ट्वीट किया था टेलिंग अस अबाउट देयर प्लान्स एट CES 2020 saying that at CES 2020 AMD will push the envelope yet again to make 2020 an incredible year for high performance computing. High performance bola hai, gaming nahi bola hai. And this could mean anything from release of 5600 XT to the launch of 3980X processor. Kuch bhi ho sakta hai. Or maybe some enterprise level shit. I don't know. Fingers crossed, please jaldi release ho jaye yaar ye dono processor. But moving on, finally for today, we have what looks like an internal slide from Intel. Originally posted by IT Homes, इस स्लाइड के मुताबिक Intel का 10th Gen 10 Core 20 Threads i9-10900K Comet Lake Processor. It goes up to 30% more performance when compared to i9-9900K. यानि कि 30% ज़्यादा performance है 9900K के मुकाबले 10900K की. Unfortunately, ये 9900K से सिर्फ 2% fast है. But a few benchmarks do give it a decent score at least. और मैं ज्यादा fast ना होने के लिए ना इनको blame भी नहीं करूंगा Intel को. It is an actual 10 core CPU जो कि 14 nanometer chip पर based है. ये बहुत बड़ी बात है. So it's okay. But, यार देखो, मैं Intel hater नहीं हूँ. और ना ही मैं AMD fanboy हूँ. It's just that आजकल जितनी भी अच्छी news है वो AMD की तरफ से आ रही है. ट्रस्ट में सिर्फ यही रीजन है कि मैं AMD से रिलेटेड ज्यादा वीडियोस बना रहा हूँ. इंटेल के साथ इतिहास गवाह है कि ये फाउल मार्केटिंग टैक्टिक्स बहुत करते हैं. नंबर वन तो इनके TDP वगैरह यहाँ पे नहीं बताए गए हैं क्या रखी थी इन्होंने. और इंटेल ने पास्ट में ये काम किया हुआ है कि लास्ट जन प्रोसेसर की TDP को कम कर दिया और नए वाले को बढ़ा दिया और नए वाले की परफॉर्मेंस इंक्रीज दिखा दी कि भैया 15-20% इंक्रीज हो गई. सो दीज आर द काइंड ऑफ टैक्टिक्स दैट इंटेल हैज डन बिफोर. तो मैं किसी भी बात पे इनके पे भरोसा नहीं करता हूं और परफॉर्मेंस चाहे कितनी ही अच्छी हो, चलो मैं मान भी लेता हूं एक बार को ये सही चीज बोल रहे हैं और हां 30% इंक्रीज हो गई, बिल्कुल फेयरली इन्होंने टेस्ट किया है, मान लिया मैंने. लेकिन इसकी प्राइसिंग पे सब कुछ डिपेंड करेगा कि ये कितना अच्छा प्रोसेसर है, क्योंकि ये प्रोफेशनल वर्कलोड्स में तो AMD के 3900X से बिल्कुल कंपीट नहीं कर सकता. दैट इज फैक्ट. और गेमिंग में ये आगे होगा भी तो इट माइट बी एट द कॉस्ट ऑफ योर होल गॉड डैम PC जस्ट मेल्टिंग अवे एज यू सिट देयर हेल्पलेस, क्योंकि भैया टेम्परेचर इतने होंगे. मैंने इसके बारे में एक वीडियो बनाई थी, अगर चैनल पे नए आए हो तो देखो, आई बटन में जाके देखो, वो जरूरी है वो वीडियो देखनी. इंटेल इसे 9900K से ज्यादा ऊपर प्राइसिंग पे रख नहीं सकता, कंसिडरिंग इसके लिए तुम्हें एक बल्कि कूलर चाहिए पहले तो.
पैसा खर्चा करना पड़ेगा उसके लिए. और सिवाय गेम्स में 5 से 6 फ्रेम एक्स्ट्रा के, इट डजंट ब्रिंग एनीथिंग न्यू टू द टेबल. तो कुछ नया नहीं है, सिर्फ गेमिंग है, वो तो हमेशा से इंटेल करता आ रहा है. गेमिंग किंग बना दो, मैंने इसके बारे में वीडियो की थी पिछली वीडियो, तुम्हें पता ही है, ठीक है ना. कोई ऐसा खास फर्क पड़ता नहीं है अगर तुम्हारा प्रोसेसर गेमिंग किंग है भी तो. मेरे को इस प्रोसेसर के बारे में मिक्स्ड फीलिंग्स है, मैं सही बताऊं तो. इट्स जस्ट टाइम्स गोना टेल व्हाट विल हैपन, और मैं वीडियो बनाता ही रहूंगा इस बारे में. तो सब्सक्राइब कर दो एंड प्रेस द बेल आइकन इफ यू डोंट वांट टू मिस दैट. मैं हर तरीके के लीक के ऊपर पूरी नजर रखूंगा. तुम मुझे कमेंट्स में बताओ कि तुम्हारे को क्या लगता है इस प्रोसेसर के बारे में, एंड व्हाट शुड बी द प्राइस ऑफ दिस सीपीयू व्हेन इट गेट्स रिलीज्ड. क्योंकि मैं तो बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो रहा हूं, इंटेल क्या ही कर रहा है, मेरे को समझ नहीं आ रहा है, और मेरे दिमाग को इनसे आराम की जरूरत है. सो दैट्स इट फ्रॉम मी फॉर टुडे गाइस. डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड शेयर द वीडियो, गेट सब्सक्राइब, हिट द नोटिफिकेशन बेल एंड कंसिडर शॉपिंग ऑन Amazon यूजिंग माई एफिलिएट लिंक्स इन द डिस्क्रिप्शन बिलो. इफ यू फील लाइक सपोर्टिंग मी, Amazon से शॉपिंग कर सकते हो, डायरेक्टली मुझे कट मिलेगा और मेरे को सपोर्ट कर रहे हो तुम. ऑल्सो फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम एंड ज्वाइन माई डिस्कॉर्ड सर्वर इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस रिलेटेड टू पीसी एंड गेमिंग. मैं हूं और भी बहुत लोग हैं वहां पे, तुम्हारी बहुत हेल्प हो जाएगी. आई सी यू नेक्स्ट टाइम विद अनदर ग्रेट वीडियो ऑन दिस चैनल. दिस इज स्पर्श गर्ग साइनिंग ऑफ. कुछ नहीं समझ आया तो कमेंट करके पूछ लेना. बाय बाय टाटा, सी यू एंड पीस.